الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پیارے بھائیو اللہ دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے با جماعت نماز پڑھن دی توفیق عطا فرمائی اللہ دے گھر وچ حاضری دیون دی توفیق عطا فرمائی اللہ تیرا بہت بڑا احسان ہے کہ جو میرا سلفی صاحب نال وعدہ سی وفا کرن دی توفیق عطا فرمائی پیارے امتیاز سلفی صاحب میرے بہت اچھے پیارے گہرے دوست ہیں اور اللہ پاک انہاں نوں سلامت رکھے خوش رکھے لمبی عمر دے وے انہاں دے والد محترم چند دن پہلے اللہ نوں پیارے ہون اج انشاءاللہ بزرگاں واسطے دعا خیر ہوئے گی جنت واسطے دعا ہوئے گی اور اتفاق یہ ہے کہ اج ہی ایک اللہ دا پیارا بھائی انہاں دا جنازہ بھی عشاء تو بعد پڑھنا ہے یہ سارے عمل کر لو کیتے کرو جنازے پڑھے کرو دعاواں منگیاں کرو زیادہ تو زیادہ کیوں کل ساڈے بھی جنازے ہونے اج قبر کسے دی کھود دیو ایک وقت آئے گا تیری میری بھی قبر بنے گی اج کسے نو کندیاں تے چاہ کے قبرستان لے کے جا رہے ہو ایک وقت آئے گا کہ تیری میت ہوئے گی لوگ چک کے جنگلاں نو لے جا رہے ہوں اج اعلان سن دیو کسے دا فلاں بن فلاں فوت ہو گیا جنازہ تیار ہے آ جاؤ شرکت کر لو ایو اعلان ایک دن میرا تیرا بھی ہو جائے گا ایک تا میں دعا منگن آیا اپنے سلفی صاحب دے بزرگاں واسطے ایک میں یہ دسن آیا کہ ٹرنا صاحب نے مرن تو بعد کیا ہوئے گا اور مرنا برحق ہے مرنا برحق موت سب نو آئے گی آنی ضرور ہے لیکن دو قسم دی موت ہے ایک موت غلط ہے ایک موت نیک ہے دعا منگی کرو جڑی دعا حضرت یوسف علیہ السلام منگ دیا جس جماعت نو جس فرد نو اللہ جنت دینی ہوئے نا پہلا کام اللہ یہ کرتا ہے کہ انہوں موت دین تے نیک اسلام تے موت دے دیں کیونکہ خاتمہ بالخیر ہویا تے پھر جنت ملنی اگر خاتمہ خراب ہو گیا پھر جنت نہیں ملے میرے پیارے بھائیو او دعا کیڑی ہے جڑی یوسف علیہ السلام منگدے آن حالانکہ جیڑا نبی ہوندا نا انہیں تے جنت جانا ہے ان دی تے موت او دعا منگے نہ منگے نبیوں نو موت نیک ہی آنی انہاں دی موت خراب نہیں ہوئی
दुआ की करदन तवफ्फानी मुसलमान व अलहिकनी बिस्सालहीन। दुआ कर दयान हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह दा नबी, या अल्लाह मरना जरूर है पर मैनू मौत इस्लाम ते दे देवी। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला सहाबी रसूल भी है, सोने नबी दा गुलाम भी है, हजरत उमर नबी पाक दा मुरीद भी है ते नबी पाक दी मुराद भी है। हजरत उमर अल्लाह दे पाक नबी दी पसंद भी है ते सोने नबी दी दुआ भी है। हजरत उमर नबी पाक दुआ कर कर के मंगया ते उमर दुआ की करदा है, अल्लाह उमर जख्मी शहादतन फी सबीलक वजाल मौती फी बलद रसूलक। अल्लाह एक दिन उमर बहादुर ने मौत आएगी, कोई गरीब है या अमीर है, कोई बुजदिल है या बहादुर है, उमर बदे दलेर बड़ा है, बहादुर बड़ा है, जुरत वाला बड़ा है, सारी दुनिया इबलीस तो डरे पर इबलीस उमर तो डरे। सारी दुनिया इबलीस तो डर दिए पर क्या रोब है उमर दा कि हजरत उमर तू इबलीस डर दे। जेड़ी गली च उमर आ जांदा इबलीस ओ गलियां छड़ बिंदा है ते किवें हमला करेगा जद नेड़े ही नहीं आ सके। वाह उमर तेरी शान क्या है, तेरा मकाम की है, एडा वड्डा उमर के प्यारे नबी ने सारे से आपा वैसे जन्नत जानगे, लेकिन उमर ऐसा है जिंदा महल मेरे नबी ने मेराज दी रात अखां नाल देख के आए आन, अंदरों ही वेखना चाहते आन, लेकिन अंदर मैनू गैरत याद आ गई। सोने उमर प्यारा उमर है मेरे नबियां दे अल्लाह जे इस्लाम नूं तोड़ देणी ते उमर मुसलमान कर दे। हजरत उमर एक दिन आ रहे आन, जुमे रात नूं दुआ हो रही है, जुमे आले दिन 10 बजे दा टाइम है, उमर नंगी तलवार लेके आ रहे, सामने हमजा खड़ा हो गया, आंदा ओए उमर अच्छे अरादे नाल आया है ते अहलन वसालन मरहबा, अहलन वसालन मरहबा, वेलकम सत बिस्मिल्ला जी आया नू, अगर बुरे अरादे नाल आयो ते फिर आपा निबड़ लैने आए, बाद च मेरे नबी ले जावी, पहले आपा एक दूए नाल लड़ाई कर लवीए, अज पता लग जाएगा दुनिया नू बहादुर कौन। तारीख दे अंदर उमर नू किसे नहीं डकया, अगर डकया है ते हजरत उमर नू हजरत हमजा ने डकया। 3 दिन पहले अमीर हमजा उमर दे आवण तो 3 दिन पहले मुहम्मद पाक दा गुलाम बन गया सी, ते एदो नबी पाक भी आ गए ते उमर नू हजरत हमजा ठल्ली खड़ा, आप दिन ओयो मेरा प्यारा चाचा आन दे, ओए आन दे कोल साडे, आन दे आन दे, ओए आन दे कोल साडे, आन दे आन दे, ओए आन दे कोल साडे, आन दे, इज्जत सलाम दियो वापस ना जान दे, आन दे ओए आन दे कोल साडे, आन दे। प्यारा नबियां दे मैं ते काबे विच जाके दुआ मंगदा रहा,
काबे विच वड़ के मंगदा दुआवां मैं, काबे विच वड़ के मंगदा दुआवां मैं, काबे विच वड़ के मंगदा दुआवां मैं, पूरियां दुआवां होइयां शुक्र मनावां मैं। खुशी विच नारा तकबीर मैनू लाण दे, आण दे ओए आण दे कोल साडे आण दे। अगली गल मेरा नबियां दा है, उमर सारी उमर लड़ाई रानी सुला कदो करनी है, आंदा हाजरी कबूल करो अपने गुलाम दी। कलमा पढ़ा दो, हाजरी कबूल करो अपने गुलाम दी, माफिया में मंगदा गुजरे अयाम दी। हुण मैनू काफर तू बदले चुखाण दे, आण दे कोल साडे आण दे। अगले जुमले भी कमाल हैं, फरमाया मेरी तजवीद पहुंची रब दी जनाब नू, मेरी तजवीद पहुंची रब दी जनाब नू, मेरी तजवीद पहुंची रब दी जनाब नू, रब ने पसंद कीता इब्न खताब नू, मेरी तजवीद पहुंची रब दी जनाब नू, रब ने पसंद कीता इब्न खताब नू, रब दी पसंद मैनू गले नाल लाण दे, आण दे ओए आण दे कोल साडे आण दे। एडा नेक उमर, एडा सोना उमर, जिंदियां कोठियां मेरे नबी ने मेराज दी रात वेख के आया, ओ वी आंदे अल्लाह उमर जुकनी शहादतन फी सबीलिक वजल मौती फी बलद रसूलिक। अल्लाह एक ना एक दिन उमर भी दुनिया तो जाना है, पर मैनू शहादत दी मौत दे दे ते देवी सोने नबी दे शहर दे अंदर। मदीने च शहादत चाहीदी है, साथी हिरान हुंदे आण, मदीने ते जंग लगनी कोई नहीं, उमर नू शहादत किवें होएगी? पर दुआ कबूल हो गई आई, नमाज पढ़ांदे पयान, अबू लोलो मजूसी मिंबर दे थले लुके होया। जदो नमाज शुरू होई है, उन्हें खंजर मारे जिन्ना दी वजह नाल उमर नू ए शहादत दी मौत आ गई। क्यों दुआ क्यों करदा बंदा? अल्लाह दा मैनू दुआ दी वजह नाल अपने बंदे दे तरस आ जांदा है। अगर मेरी मौत बुरी लिखी हुई है तकदीर च, ते दुआवां तकदीर बदल दे दिया ने, हमेशा दुआ की करो अल्लाह मरना जरूर है पर मौत नमाज वाली दे दे, मरना जरूर है पर मौत कुरान वाली दे दे, मरना जरूर है सजदे वाली मौत दे दे, मरना जरूर है कलमे वाली मौत दे दे। ए जदों दुआवां करदे रहोगे प्यारे हो, इंदा एक होर भी बड़ा फायदा होएगा। प्यारे नबी ने फरमाया मेरी उम्मत कयामत करीब बहुत ज्यादा फितने आणगे, इतने फितने आ जाणगे सुबह दे टाइम बंदे काफिर हो जाणगे, ते शाम दे टाइम मोमिन हो जाणगे, या शाम दे टाइम काफिर होणगे ते सुबह दे टाइम मोमिन होणगे। एडे मसले परेशान करने, ते जदो तू दुआ करदा रहेगा अल्लाह मेरा खात्मा बिल ईमान करी, तैनू रब उस वेले मौत देवेगा जदो लोग मोमिन होणगे। अल्लाह जदो खात्मा बिल ईमान हो गया, इस तो बाद मामला आ गया वो रसादा
कि जेड़ा फौत हो गया उन्दे नाल की सलूक करे। पहला सलूक, जल्दी दफनाया जाए। मरण तो बाद बंदा इत्थों दा नहीं, मरण तो बाद बंदा कबर दा है। असी जितने लोग बैठे आए, असी सारे दे सारे कबर दा माल बैठे। एक वक्त आएगा कबर च सानू जाना ही पवेगा। प्यारे हो, सब तो पहला हक बनता है वरासा दा, उन्दे हुसन दे इंतजाम करन। पानी गर्म किया जाए और उन्दे अंदर बेरी दे पत्ते पाए जान। लोग अंदर यार नेम दे पत्ते पा लो, थाली दे पत्ते पा लो, पिपल दे पत्ते पा लो, बोर दे पत्ते पा लो, पत्ते तो सारे ही ने। पर जेड़ा बंदा पानी गर्म ही करेगा ते बेरी दे पत्ते नाल, ए पानी मसनून बन जाएगा। सुन्नत दे मुताबिक पानी बन जाएगा। तुसी आखोगे अगर असी सुन्नत ने नहीं चलने आए ते इंदे च की नुकसान होएगा? नुकसान ये होएगा जेड़ा सुन्नत दे चल जाएगा उंदा अजाबे कबर कोई नहीं, ते जेड़ा सुन्नता दे नहीं चलेगा उन्नू अजाबे कबर होएगा। ये थोड़ा नुकसान है। जेड़ा बंदा हर अमल सुन्नत दे मुताबिक करे, पानी गर्म नहीं करना जरूर है, उनके अंदर बेरी दे पत्ते पा के पानी गर्म किया जाए, जल्दी जल्दी कबर बनाई जाए, जल्दी जल्दी कफन तैयार किया जाए। अगर बंदा है उनके वास्ते तीन चादर, अगर औरत है उनके वास्ते पांच चादर। हर दौर में रब दी जात ने औरत नूं ज्यादा छुपाया है। हालांकि हुण औरत एक चादर दे अंदर भी दफनाई जाए ते उन्हूं की खतरा है। लेकिन बंदे वास्ते तीन चादर, औरत वास्ते पांच चादर, फिर बंदा औरत नूं उनका जनाजा पढ़ के दफनाया जाए। प्यारे हो, इत्थे इक छोटी जी गलती बड़ी हो रही है। जदों कोई साडा फौत हो जांदा है, असी बंदे रखे हुए सेपीन ते उन्हूं असी इदां दिंदे आ, बकरी दा दिंदे आ, आने सारियां नेकियां भी लै जा, सारियां ईदां भी लै जा, सानू नहीं चाहिदा मरण तो बाद तेरा बाप बाप नहीं, या बेटा फौत हो गया है ते अबू जिंदा है, मरण तो बाद जिंदा बेटा नहीं। के बेटा ही होंदा है, होंदा कि नहीं होंदा? जेड़ा बंदा अपने अबू नू खुद हुसन देवेगा, हो सकता है अब्बा बीमार होवे कई दिनों का, उन्हें अपनी हजामत भी बनाई ना होवे, ते जदों कोई खैर उन्हूं करवाएगा हुसन, वो तेरे अबू नू नशर करेगा। जदों तुसी खुद हुसन दोगे ते अपने अबू नू नशर नहीं करेगा। आए केडी वड्डी हिकमत है, खुद हुसन दिता करो। एक होर गल सुन लो, जेड़ा बंदा हुसन दे के मुसलमान नू फारग हो जांदा है, अल्लाह दा है मेरे फरिश्तिया इंदे गुनाहां वाले वरके कड लो, चालियां सालां दे अल्लाह एक हुसन दी वजह नाल गुनाह माफ कर दिंदा है। कि तैनू गुनाह माफ तेरे हो जान अबू दी वजह नाल, ओ नहीं चाहिदा। सर्वे साहब केड़ा दो ए मसले निके निके ताई मैं करना, क्योंकि मैं भी पाकिस्तान दे सारे मौलवियों को इला मलू निका। मसले छोटे छोटे ने पर है कमाल, आज तू बात तू बाप नू खुद गुसल देना है। हो सकता है मरण लगे तकलीफ दी वजह नाल, शायद पेशाब निकल गया होवे,
ते जदो कोई गैर हाथ लाएगा गुसल दे वक्त ओ लोगां नूं दसेगा ते गुसल करान लगे नक भी वटेगा जदो बेटा बाप नूं गुसल देवेगा ओ नक भी नहीं वटेगा ओ सवाब समय के गुसल करवाएगा ते 40 साल दे गुनाह भी माफ करवा लवेगा इज्जत भी बचा लवेगा गुनाह भी माफ करवा लवेगा। आज तो बाद अपने अपने बिरादरी दे लोगो बुरा साध हक बन दे मरण तो बाद जड़े करीबी रिश्तेदार हैं पहले नंबर ते जल्दी जल्दी कफन तैयार करो जल्दी जल्दी कबर तैयार करो जल्दी जल्दी पानी गर्म करके बेरी दे पत्तियां नाल गुसल दिवा दियो। रात दा टाइम सी इशा दो बाद दा टाइम है औरत फौत हो गई जेरी मस्जिद नबवी दी सफाई कर दी आई रातों रात दफनाई भी गई 3 दिन हो गए मेरे नबिया दिन ओ बीबी नजर नहीं आ रही फरमाया ओ रात इशा तो बाहर 3 दिन पहले फौत हुई आई असी रातों रात कबर भी बना के दफना भी छी आपने फरमाया इतना जल्दी फरमाया तुसी आप आख्या सी तिना कम्मा दे अंदर लेट नहीं करनी जल्दी करना पहला कम निमाज दा टाइम हो जाए जल्दी पढ़ लो हो सकता है तू सुस्ती कर जावे चलो पढ़ी लेने ते मौत ते इंतजार कोई नहीं करनी जे मौत आ गई तू निमाज ना पढ़ी होई ते काफिर होके मर जाओगे जदो निमाज दा टाइम होवे फौरन अदा करो जदो बेटी या बेटा जवान हो जाए फौरन उठा दे अम्मी ऐशा मेरे नबी पाक दी बीवी सिद्दीक अकबर दी लखते जिगर अजे 9 साल उमर ते अपने खामिद पाक नबी दे घर च चली गई है ताई दोस्त दौर में कोई बुराई नहीं आई अज केड़ा पिंड है जिथे जना नहीं अज केड़ा महला है जिथे बुराई नहीं अज केड़ा शहर है जिथे बुराई नहीं असी जल्दी जल्दी बिच बच्चियां बेटियां नू उठाया नहीं है इथो ही जना उठे आन ए मुंडा भी जहन्नम में जाएगा बाप भी जहन्नम नू जाएगा ते मां भी जहन्नमी बनेगी। प्यारे ओ तिना कम्मा दे अंदर कदी लेट नहीं करनी जदो कोई फौत हो जाए ओनू जल्दी दफना दियो जी अगर कामयाब हो गया है ते उंदी कबर जन्नत दा टुकड़ा बन जाएगी ते जे ओ निकाम हो गया है ते अपने अंजाम नू जल्दी जल्दी पहुंच जाए। इस नहूसत नू असी क्यों देर तक रखना है जी कराची चूहें दे मुंडे आ रहे हैं पिशावरी चूहें दा भाई आ रहा है लाहौरी चूहें दा इंदी मासी साहब आ रही है कोई ना उड़ीको इनू जल्दी दफना दियो जल्दी दफनाना नबी पाक दी सुन्नत है हर अमल ओ करो जड़ा सुन्नत दे मुताबिक है एदा फायदा की होएगा मरण तो बाद तैनू कबर दा अजाब नहीं होएगा तैनू आराम होएगा क्योंकि तू हर अमल पाक मुहम्मद दी सुन्नत दे मुताबिक करदा रे। करोगे आज तो बात गुसल खुद ही पाओगे कि मियां साहब रखे हुए ने डर के शहर हाय हाय ये 40 साल दे गुनाह मिट दे थोड़ा सवाब है तैनू या किसी दसिया नहीं तो या तू सोचे जदो तैयार हो गई है कबर
जनाजा नहाने तो बाद जनाजा है तो जनाजा भी पढ़िया करो। जड़ा बंदा जनाजा पढ़ के चला जाता है उन्हें ओद पहाड़ जितना सवाब मिलता है। जड़ा नाल चला जाए उत्थे की करना होता है उत्थे तीन बुक मिट्टी दे पानी होंदे न। कई बंदियां दी करंडी खराब होंदी है उत्थे भी फोन मौत याद नहीं। जे मैं बुक मिट्टी दे पा लै तो मेरी काटन तबाह हो जाएगी मार गोली इस काटन नू। फिर कई बंदे तीन मुठियां पांदन आए बुक है आए मुठी है मुठी नहीं बुक। तैनू इस सवाब का भी पता कोई नहीं जरा सुबहान ला दे तैनू दसा तिना बुका नाल कियामत नू की फायदा होगा। बंदे अल्लाह फरिश्ते आखेगा मेरे इस बंदे दे नेक अमल चेक करो। फरमाया अकीदा तुही तो बाद कितने कमल। फरमाया कोई नहीं अल्लाह दा मुड़ वेखो आखे इस बंदे ने एक बंदे दा जनादा पढ़ के ना चला गया कबर ते उत्थे इस तीन मुख मिट्टी दे पाए। अल्लाह दा उन्हां तिना बुकां नू तराजू च रखो दूसरे परड़े दे अंदर सारे गुनाह रखो। जदों तराजू उठाया गया ते तीन बुक भारी हो गए। अल्लाह दा जाओ तीन बुक मिट्टी दी वजह नाल मेरे बंदे नू जन्नत दे दियो। असीं तां नाल जांदे ही नहीं केड्डा नुकसान पे कर दे कि घंटा लग जाएगा। कई बंदे उठो इजाजत है जी। हाँ जी इजाजत है जी। अज इन्हें जेडे कबर से नहीं जाते उन्हें बुक तो नहीं ना पाने। अगली गल कबर ते जाके मेरा नबी इतनी लंबी दुआ मंगदा है। फरमाया जिवें उठ बंदा लवे उठ ते उठ नूं नहर करे फिर उहदी चमड़ी लावे फिर उहदे गोशत बनावे फिर गुराबा च मंडे। जितना टाइम लगे है इतनी देर तक मेरा नबी कबर ते बह के दुआ मंगदे रहंदे आण ते ज्यादा की पढ़दे आण। अल्लाहुम्मा सबित हो बिल कौल साबित। अल्लाह हुणे हुणे मेरे बंदे नू फरिश्ते ने कबर च उठा लिया है। इन्ने ते कदी फरिश्ते वेखे नहीं आण। वो इंज लगदा पिया है जिवें उन्हां दे पैर जमीन ते ने ते सिर उन्हां दे आसमाना नाल पे लग दिन। और फरिश्तियां दी अखां पतीलियां तो वड्डियां ते नीलियां अखां वाले फरिश्ते इतनी उन्हां दी आवाज चकड़ा के जिवें छोटे घाले दे अंदर बदल आया ओ गरजिया ते उहदी बदली जमीन ते गिरी। जितना ओ आवाज हुंदा है इतनी आवाज वाले किराम उनका ते बीन। फरिश्ते कबर चा के बंदियां नूं उच्ची आवाज नाल उठांदे। बंदा जो उठ घूमदा कद वेख भावे नेक है भावे कोई गुनेगार है वो कंब जाएगा। उन्हां दियां शक्लां वेख के कंब जाएगा। इस तरह कानी जिया करके फिर मुँह च फेर लवेगा। फेर के मुँह समझ आ गई है कि आ गए इम्तिहान लैण वाले। अज कलास लगू है नाले कंबी जांदा है ते नाले आंदा दाऊनी दाऊनी उसली। ओ मेरा इम्तिहान पिछे लव्या है पहले मैनू निमाज पढ़न दिव्या है। मेरी असर दी फौत होंदी पई है आओ सूरज गरूब प्यौंदा है। मैं पहले निमाज पढ़ लवा फिर मैं नाल दूजा गल्ला करिया है। ओ बार बार आंदा दौनी उसली। जरा सोचो इंज कौन आखेगा जेड़ा रमजान च पढ़दा है ते 11 महीने नहीं पढ़दा ओह इंज आखेगा। जेड़ा जुमे दी पढ़दा है ते 7 दिन नहीं पढ़दा ओह आखेगा नहीं।
जेड़ा हमेशा पांच टाइम दा पक्का निमाजी आ मस्जिद निमाजी आ वक्त आने वाला हा सुन्नत मुताबिक पढ़ने वाला हा रब तोड़ने वाला हा ये सब कुछ छड़ देंदा हा पर निमाज नहीं से छड़दा ये आखे गदौनी उसली मेरा इम्तिहान पीछे लड़ा ने पहले मेरी निमाज मैनू पढ़ दो फरिश्ते आ जाने तैयार बार बार निमाज निमाज की जाता है जेड़ा उन्होंने पहले गुस्सा चढ़िया होया सी निमाज सुन के अद्धा गुस्सा मुक गया नहीं जो अद्धा गुस्सा ठंडा हो गया ते हुण जी जी करके आंदन ओ प्यारे तेनू दसीए इत्थे निमाज़ां दे टाइम मुक गए जिहड़ियां पढ़ियां होईयां हां उहनां दे अजर शुरू हो गए। कबर च निमाज कोई नहीं इत्थे तां शान मिलना है। उंज समझ गए कि बंदा कोई चंगा लगदा है बंदा कोई जेड़ा कबर च भी निमाज निमाज करदा आए हाय उत्थे सलफी साहब और याक सर माशाल्लाह जिन्ना कदी नहीं छड्डी अल्लाह शुरू हो गई कलास उत्ते मेरा नबी बह गया है अल्लाहुम्मा सब्बित हो बिल्कुल साबित अल्लाह मेरा उम्मती आ गया है कबर च डाढ़ियां दे हत्थी आ गया है वड्डियां दे हत्थी आ गया है एडे कद्दां वाले मेरे बंदे तां वेखे कोई नहीं हकल्ला फस गया है कबर च होना भी हकल्ले है उस रात भी किसे गुजारनी नहीं कि मेरा अबू चला गया है मेरे नाल प्यार बड़ा करदा या मेरा बाप या बेटा चलो आज पहली रात मैं कोल सो जावा उदासिया ना जाए कोई सोना किसे नहीं था। प्यारे दोस्तों कला शुरू हो गई है ओ दस तेरा रब कौन है आंदा रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है तेरा दीन क्या है दीन अली सलाम मेरा दीन इस्लाम है। एक जात आई हाजर रजुल ए हादा बईद वास्ते नहीं करीब वास्ते है प्यारे हो इस बंदे दे बारे तेरा के ख्याल है आदा अब्दुल्ला है व रसूलहू ए अल्लाह दा बंदा भी आ ते ए अल्लाह दा रसूल भी आ आख्या जाएगा। हुण सवार किन्ने हो गए सवार कबरां दे अंदर किन्ने सवार होण गए तीन हो गए ना सारे मौलवियां दे सवार तीन होण गए यासिन बलोचा दे नहीं चार होण गए उच्ची बोल ओ सुभान अल्लाह बोल क्यों सुन मन हो गए असल मौजू अजीब है ये सुभान अल्लाह वाला है ही नहीं इस टाइम तैनू फिकर लग गई है तो फिकर ही दे बनाया तवज्जो करिया है तवज्जो प्यारे भाइयो चार सवाल होणगे कबरां दे अंदर तीन नहीं चार ओ रब दे बारे भी दस देवेगा दीन दे बारे भी दस देवेगा नबी दे बारे भी दस देवेगा ते चौथा सवाल हो रहा है अंदर ओ अल्लाह दे बंदिया ओ मोमना ओ प्यारे भाई एडे सोहणे सोहणे तैनू जवाब किवें आ गए वादा करा तो किताबुल्ला मैं नमाज भी पढ़दा सी ते मैं सारी उम्र कुरान भी पढ़दा सी करा तो किताबुल्ला मैं कुरान पढ़दा रहा अज कुरान दी बरकत नाल मैं जवाब सोने सोने कबर च दे लै। अच्छा हुण गल इत्थे मुक गई है मुक्की नहीं क्यों गलतियां कर दे हो अजे भी गल मुक्की नहीं
तीन सवाल भी हो गए, इन्हें जवाब भी सोने सोने दे रहे। पूछया गया चौथा सवाल होया, ओ कबर जाने वाले तू कामयाब जवाब किवें दे ले? आंदा करा तो किताब ला कुरान पढ़ता रहा, इंदी बरकत नाल जवाब दे रहा। फिर गल मुकी नहीं, गल एक और शुरू। पहले तो डरदा पिया सी, ते हुण फ्रेश मूड च हो गए, एक दूए नाल सुलह हो गई। मोहम्मद इन जदों अच्छा जवाब कोई ताले बिलम दे लवे ना, ते पहले तो मोहम्मद नहीं जांदा। तो बोल जो थे वो आंदे भाई, एक जड़ा वड्डा कारी आ गया ना, वो बाला नू सबक याद भी होवे ना। बोल सानू एक बारी ना उस्ताद ने सवाल किया, अल्लाह कितने? अल्लाह साढ़े जग मुंडा आंदा एक अल्लाह। वो आंदा फेर फेर तो बड़ा फेर ना। दुबे ने सवाल हुआ अल्लाह किन्ने? आंदे पंज। आंदे तू बड़ा पास है कि या छे दस है कि या दस दस अल्लाह? वो मतलब है अच्छा हूं जे जवाब गलत होंगे फिर उन्होंने नाल अलग सलग नहीं होने यार। हूं किरामन कातबीन बेली बन गए कबर वाले मोमिन दे। उच्ची बोल सुभान अल्लाह। जब दोस्ती लग जाए डर मुक जंदन। हूं ये पूछन लग गया आंदा यार फरिश्तियो तुसी इम्तिहान ले लिया, मैं दे छड़े जवाब सही हो गए। एक मेरी डिमांड है वो मान लो। अगे की डिमांड आता है? एक बारी मैनू दुनिया ते भेज दिया, मैं अपने अबू को जाना चाहना, अम्मी को जाना चाहना, भाइयों को जाना चाहना, बेटियों को जाना चाहना, बेटियों को जाना चाहना, रिश्तेदार जाना चाहना, फिर दोबारा मेरी कबर बना दे, मैनू ले आवे वापस। एक बारी मैनू जावन दो, उत्थे रुआट पखले होणगे मेरे गम दे। ते मैं दसना चाहना अबू जी मैं पास हो गया। ये अजे गल्लां चलदियां ही पईयां फरिश्तियां नाल, फरिश्ते कोई नरम होए खड़े आ। उत्थों आवाज आ गई अल्लाह दी, अल्लाह ने आवाज दी, ओ फरिश्ते ओ होर भी किसे कबर च जाना ने, इंदे नाल लमियां लमियां यारियां ना गड्डो, हुण इहदी कोई डिमांड नहीं मननी, इहनू आखणा जाना वापस कोई नहीं, इत्थे जिहड़ा आ गया वापस नहीं जाएगा। जल्दी करो बिस्तरा बना दो जन्नत च, जल्दी करो एक खिड़की खोल दो जन्नत नू, जल्दी करो एक खूबसूरत शक्ल वाला बच्चा भेज दो, इनू दबावे थका बड़ा होया सी, टर टर के हुंदा सी मस्जिदां दे अंदर, ये थका बड़ा होया, इहदे वास्ते एक गुलाम आ जाएगा कब्र में, खूबसूरत बच्चा वो घुटन लग जाएगा, खुशबूदार ते ठंडियां हवावां जन्नत चुआ जानगियां, दिमाग पैणगियां, ये सौ जाएगा कियामत उठाया जाएगा, आखे गल अज सवाई छड़ी कच्ची नींदरी उठा ले। आए है कबर नेक बंदे दी, दो ही कबर मैं दसी ते थोड़ा ओ जिहड़ा सवाद है ना ओ खराब हो जाएगा सारा। ते इत्थे मैं हुण एक छोटी जी गल सुना दिया, कुछ बंदे जिन्हां नूं अज़ाबे कबर होएगा, कुछ बंदे जिन्हां नूं अज़ाबे कबर नहीं, कामयाब हो जाणगे। केड़े केड़े कामयाब होणगे? जिन्हां दा अकीदा तौहीद होएगा ते हर अमल सुन्नत दे मुताबिक होएगा। नमाज पढ़ो सुन्नत दे मुताबिक पढ़ो जिवें नबी पाक ने पढ़ी है, फिर अज़ाबे कबर तों बचोगे। रोज़ा रखना है जिवें नबी पाक ने रखा है, फिर अज़ाबे कबर तों बचोगे। तहज्जुद पढ़नी है जिवें सोने नबी ने पढ़ी है,
फिर अज़ाब कब्र तो बचोगे। हज करनी है जिवें सोने नबी ने की थी है, फिर अज़ाब कब्र तो बचोगे। प्यारे भाइयो जज मुहम्मद दी मोर होएगी ता तेरा अमल भी कबूल होएगा, ते ताई तू अज़ाब कब्र दी मार कब्र दे अज़ाब तो बच जाएगा। पहला अमल अकीदा तौहीद होवे, हर अमल सुन्नत मुताबिक होवे। इब्ने हब्बान किताब हदीस दी उनके अंदर सही हदीस है, अलामा अल्बानी ने आख्या है ये सही हदीस है, फरमाया इस बंदे नूं अज़ाब कब्र कोई नहीं। अकीदा तौहीद की मतलब किवें अकीदा होवे, मुश्किल कुशा अल्लाह हाजत रवा अल्लाह, मुश्किल कुशा खुदाए हाजत रवा खुदाए, मुश्किल कुशा खुदाए हाजत रवा खुदाए, मुश्किल कुशा खुदाए हाजत रवा खुदाए। सजदा हराम लोको बिन रब दे मां सिवा है, नहनु अकरबु इलैहि मिन हबलिल वरीद, नहनु अकरबु इलैहि मिन हबलिल वरीद। हाले भी लभदा सीढ़ी बंदा बड़ा अजीब है, हाले भी लभदा सीढ़ी बंदा बड़ा अजीब है। रेता दे टुरदी कीड़ी, रेता दे टुरदी कीड़ी दे ठुमके ओ सुन रहा है, हाज दरवा खुदाए मुश्किल कुशा खुदाए। ए अकीदा होवे ते हर अमल सुन्नत मुताबिक होवे, एनू अज़ाबे कबर नहीं। केड़ी किताब चुंदा इब्ने हब्बान? दुई दुआ बंदा केड़ा है जेड़ा मुसलमाना दा पैरा देंदा है इनू अज़ाबे कबर नहीं होएगा। एक रात दा पैरा 70 साल दी इबादत तू अफजल है। एक बंदा फौत होया, नबी दे यार कहन लगे सहाबा इंदा जनाजा ना पढ़ो ए फाजिल फाजिर है। मेरे नबी ने आख्या ऐब जो कढ़ी जांदे हो कोई अंदी नेकी भी दसदे हो। मेरे नबी दी नजर आंदी आई लोगां दे नेक अमलां ते, ते साड़ियां नजर आउंदियां लोगां दे ऐबां ते। नबी ने ऐब कदी भी नहीं पुछया सी, हमेशा नेक अमल पुछदे आं। फरमाया कोई नेक अमल भी है आखिर उम्र गुजार गया। आखे जी नेक रात मुसलमानां नूं खतरा बड़ा सी, इन्हें पैरा दिता है तली ते जान रख के इन्हें पैरा दिता है। फरमाया जल्दी करो जनाजा पढ़ो, ते उन्दे लई इशारा करके मेरे नबी ने फरमाया तेरे साथी दा तेनू जहन्नमी तसव्वुर कर दे आन। पर तू पैरा दे के दो फायदे उठा गया, जन्नत भी पा गया अज़ाबे कब्र तू भी बचाया गया। पैरेदारा नू इत्थे भी तुसी पैरा नाल वेखरा ऐ मस्जिद दा पैरा दे उचा ऐ मरले दा इक दिन सलवी साहब कोल बंदूक होवे पैरा होवे अज़ाबे कब्र तो बच जाओ। कदी कदी कर लिया करो। कोई समझ आ रही है या नहीं आ रही? आ रही है कि नहीं आ रही? आ रही है कि नहीं? ओके तो जो गूंगे और नहीं आ रही तो बस इन्नी गल। तीसरा बंदा बड़ी प्यारी गल है, मुसनद अहमद हदीस दी किताब है जिंदे अंदर 40,000 हदीस है। ऐ पैरे वाली हदीस अबू दाऊद दे अंदर है जिहड़ी हुण पढ़न लगा। मुसनद अहमद च हदीस है, प्यारे नबी ने फरमाया गल दसण तो पहले सुभान अल्लाह लै लवा क्योंकि तेरे दिल उत्ते ठंड पै जानी है। बड़ी मिठी गल है, दोवें हाथ खड़े करके उच्ची सुभान अल्लाह अजे नहीं होर उच्ची बोल अजे भी नहीं होर उच्ची। मेरा सलफी यार है मैं इन्हू कोई कलाम भी दे दिया। ये नहीं देना यार, ये तो तू पढ़ना है। तेनू फबदा है तेरे मुँह नू फबदा चिट्टा मुँह वही कर सुना सुना तो जो करिया तो जो। तीसरा बंदा कौन है जिन्हों अज़ाबे कबर नहीं?
पांच मिनट कर लो अमल सारी उम्र दुखा तो बच जाओगे। जेड़ा कबर च मार जिनू पवे लग पई ए मार एक दिन दी नहीं कियामत तक सदा चलती रहेगी। अदाबे कबर किन्नू होएगा जेड़ा गाना देंदा है धुआं आएगा खच्चर जेड़ा इदा मुंह पट के जेब ते डंग मारेगा अरबईन सना चाली साल तक तड़फदा रहेगा। कड्डो गाना थानू बड़ी आदत है गाना कड्डण अक्सर पेंडू ना मोटियां मोटियां कड्डण कुरान आखिए ना पढ़ लो नहीं मैं चुप लिंदा नहीं मेला मेरी जेब मोटी हो गई है तो इधर लिस्सी हो गई गाल तो एडी पे करना पता नहीं तेरे मुँह चू एडे निके जे मुँह चू एडी वड्डी गाल तू काट की मैं लेना इंदा ओदो पता लगेगा जदो कबर बनेगी कियामत तक डंग मारदा रहेगा खच्चर जेड़ा ठूआ फिर पता लगेगा कि मैं गाना कड्डी दे। एक होर बंदा जिन्हों अदाबे कबर होएगा जेड़ा चुगली कर दे चुगली तेरे कोल तेरिया ते मेरे कोल मेरिया मेरे कोल तेरिया शिकायतां तेरे कोल मेरिया शिकायतां ए चुगल खोर बंदे नू अदाबे कबर होएगा। जेड़ा पेशाब दिया छिट्टा तो बचदा नहीं ओनू भी अदाबे कबर होएगा। कई ट्रकों के साम ट्रक खड़ा ना तो वह टायर के नाल ही शुरू हो जाता ट्रक अगह वग जाता तो एक कला ना उठी बन और सारे कपड़े गुल गए पेशाब जेड़ा पेशाब दिया छिड़ा तो बचता नहीं अल्लाह बचाएगा नहीं उन्होंने अदाबे कबर होएगा क्यामत तक। जेड़ा कदी नमाज पढ़ता है ते कदी नहीं पढ़ता इनू नड़ी नवे सप्पा का इस्तकबाल करना पवेगा कबर में ते कियामत तक डंग मार दे रहा सर सप्प। जेड़ा मां प्यो नू गाना देंदा है उनू अदाबे कबर होएगा। एक बच्चे ने अपने अम्मी नू गधी आख्या उनकी शक्ल गधे दी हो गई रोजाना कबर फटदी आई वह आवाजा दे दे के फिर कबर चलो चला जाता है फिर कबर बन जाती है। पूछण वाले ने पूछया इनू ये क्यों सजा हुई है इनकी शक्ल क्यों बदल गई पर माया ने अम्मी नू गधी आख्या सी मां बाप का गुस्ताख नू अदाबे कबर है। बंदे ते घबराए जांदे अल्लाह मैं दूए पासे चला जाना अदाबे कबर जिन्नू नहीं पांच मिनट मेरी गल ते अमल करोगे पांच मिनट आज रात ही करोगे समय लगे सूरत मुलक पढ़ लो पांच मिनट लगदन ते कियामत तक अदाबे कबर नहीं होएगा बल्कि तेरी कबर जन्नत दी क्यारी बन जाएगी। सूरत मुलक पढ़ोगे आज ही पढ़ोगे कि अजे कोई दा वी दिन ठहर के जड़ा हाफिज है वह भी पढ़े तो जड़ा हाफिज नहीं वो तो वेख के पढ़ छड़े पांच मिनट बिजी हो पांच मिनट भी नहीं ला सकना। मेरे हाथ च हवाला है मुसनद अहमद का किताब है 40,000 हदीस है अलामा अलबानी ने इस हदीस नू सही आख्या है सूरत मुलक पढ़ के सुता कर तेनों अदाबे कबर नहीं होगी लगरना अदाबे कबर खतरनाक चीज है वो एक दिन का अजाब नहीं होना वो होना क्यामत तक। गल्लां तो बड़िया बड़िया पर एक कलाम सुन लो की मान बिगानी चीज उते हर कदम समल के चा सजना की मान बिगानी चीज उते हर कदम समल के चा सजना तेरा दूजा सामत ना आवे
ना रब दी याद भुला सजना तेरा दूजा सामत ना आवे ना रब दी याद भुला सजना हर कदम संभल के चा सजना की मान बिगानी चीज उते हर कदम संभल के चा सजना तू गाफिल मौत भुला बैठे मौत भुल गई है वैसे तू गाफिल मौत भुला बैठे दिल दुनिया नाल तुला बैठे समझ आ रही है कि नहीं तू गाफिल मौत भुला बैठे दिल दुनिया नाल तुला बैठे इस दुनिया न तेरे कम आवना इस दुनिया न तेरे कम आवना कीती दुनिया कदो वफा सजना की मान बिगानी चीज उते हर कदम समर के चा सजना इथे जोड़ अमीर गरीबा दे इथे जोड़ अमीर गरीबा दे मिलदे कफन भी नाल नसीबा दे इन्ना कपड़िया विच तेरा सामकना आ जड़े पाई बैठा ना इहदे विच ही तो मुक जाना इन्ना कपड़िया विच तेरा सामकना एक कपड़े भी लैसन ला सजना की मान बिगानी चीज उते हर कदम समल के चा सजना प्यारे भाइयों कोई समझ आ रही है कि नहीं आ रही सेरी हला दो गूंगिया नू समझ नहीं आ रही ओ जेड़े दुनिया ते खान सदा गए ने कोई राणा है कोई राजपूत राणा है कोई अराई है मैं जी अराई हूं कोई बलोच है कोई जाट साहब है सिंधु जाट किसमान जटा दिया माशा लगनी इन्हों ने नहीं आदि कोई गुजर साहब है कोई ओड साहब है कोई गुजर साहब है कोई खान साहब है और जड़े दुनिया ते खान सदा गए ने ओदा कुछ भी नाल ना चा गए ने केड़ा नाल लेके गया कुछ छड़ सब कुछ दुनिया ते जा सजना की मान बिगानी चीज उते हर कदम समल के चा सजना सम्मिल के दुनिया दे कदम चाओ कुरान हदीस दे मुताबिक उठाओ अल्लाह सुनया सुनाया अल्लाह कबूल करे।